आप कस्टमर को कितनी प्यार से बोल दो भैया जी आधे घंटे बाद रबड़ हटा देना सीखो ऐसा जो काम आए बिल्कुल फ्री बिट्टू सर से हेलो दोस्तों मेरी तरफ से आप सबको नमस्कार सलाम सत दोस्तों आज हम सीखने वाले हैं वीवो वाई बारह एस में फोल्डर डालना या डिस्प्ले डालना या फिर कोम्बो डालना जो भी आप उसे कहते हैं इस का जो फोल्डर है वो टूट गया है कस्टमर का फ़ोन है दोस्तों मेरे पास आया है तो इसमें मैं आपको इजी तरीके से डिस्प्ले डालने बता दूंगा किस तरीके से आप बगैर किसी नुकसान के और इज़ी तरीके से डिस्प्ले को चेंज कर सकते हैं अगर आप मोबाइल सीखने वाले मोबाइल रिपेयरिंग बिगिनर्स हैं तो दोस्तों आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद वीडियो होने वाली है ये वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों बीच में वीडियो को स्किप करके मत देखना दोस्तों अगर आपके पास है मोबाइल अभी तो आप अगर कर रहे हैं तो पहले वीडियो को पूरी वाच कर लीजिए अच्छे तरीके से उसके बाद ही सेट को खोलना ठीक है साथ के साथ खोलने की कोशिश मत करना दोस्तों वरना कोई ना कोई स्टेप मिस हो जाएगा आपसे फिर आप को कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ सकती है दोस्तों हैं पूरी देखना बड़े आसान तरीके से जल्दी से आपको बता देता हूँ सबसे पहले इसका बैक कवर हम खोलेंगे ये पीछे वाला ये प्लास्टिक होता है दोस्तों कांच नहीं होता ये प्लास्टिक का होता है इसको खोलने का मैं तरीका बता देता हूँ आपको आपके पास वाइट पेट्रोल होगा जो भी आप ये सॉल्यूशन वगैरह कुछ भी यूज़ करते हैं वाइट पेट्रोल वगैरह या ये यूज़ करते हैं ना दोस्तों आप इसको इसकी किनारियों पर हल्के हल्के मार लीजिए कोई दिक्कत नहीं आने वाली दोस्तों मैं खुद आपको अपने सर्विस सेंटर से ये वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए और जो भी जेनवन तरीका होता दोस्तों मैं आपको वही बताता हूँ इसमें देखो हीट मारने का भी एक वो होता तरीका है ना हम हीट भी मार के खोल सकते हैं इसको मगर हीट मारने से क्या होता है कभी कभी ज़्यादा हीट अगर हमारा ध्यान कहीं और रहा और ज़्यादा हीट चली गई तो वो ढक्कन ये जो इसका ये वो बैक कवर है ना मैं ढक्कन बोलता हूँ दोस्तों सॉरी ढक्कन निकल गया मुझसे कोई नहीं ढक्कन ही बोलते हैं वैसे तो।, तो ये अगर जल गया कहीं से तो फिर कस्टमर को थोड़ा सा एक गिल्टी फील हो फील होता है कि बंदे को काम करना नहीं आया तो उसकी थोड़ी शो खराब हो जाती है दोस्तों देखो दोस्तों, इसका ढक्कन निकल गया ना ये पहली बार खुल रहा है दोस्तों अभी तक सील है मोबाइल ठीक है दोस्तों हाँ। ये दोस्तों अभी इसक्रूप आपके सामने खोल रहा हूं मैं अभी अगर आप पर नहीं है ताकि मेरे मोबाइल मोबाइल रिपेयरिंग वाले भाइयों को कोई प्रॉब्लम ना आए दोस्तों जो नट जहां पे लगा होता है ना छोटा जहाँ पे लगा है तो छोटा लगाना बड़ा जहाँ लगा होता है बड़ा लगाना इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है ये दोस्तों ये पत्ती निकालनी जरूरी है ये देखिए ये पत्ती निकल गई ये वाली पत्ती हमने निकाल ली इसको अभी मत खोलना दोस्तों पहले पत्ती निकाल लेना जैसा कर रहा हूँ दोस्तों वैसा करते रहना बस ये इसका फिंगर प्रिंट का पत्ता ये फिंगर प्रिंट जो लगा हुआ है ना यहाँ पे ये फिंगर प्रिंट जहाँ से उंगली टच करके कस्टमर अपना मोबाइल खोलता है ये फिंगर प्रिंट का पता है इसको रिमूव कर लीजिए उसके बाद ही इस बैक पैनल को हम खोलेंगे अब इसमें आप नाखून की मदद से खोल लीजिए मैं तो नाखून का इस्तेमाल करता हूँ दोस्तों ज़्यादातर और अगर आपको थोड़ी बहुत इसमें कुछ कठिनाई पेश आए तो आप कोई ब्लेड वगैरह लगा सकते हैं ये सिम ट्रे नहीं निकाली थी सिम ट्रे निकाल लीजिए एक पैनल को निकाल लेते हैं यहाँ से ठीक है दोस्तों बगैर किसी नुकसान के ये दोस्तों फिंगरप्रिंट का पत्ता होता है ठीक है दोस्तों इस चीज़ का हमें ख़ास ध्यान रखना नहीं तो वरना बाद, बाद में फिर हमें भागना पड़ जाता है फिंगरप्रिंट का पत्ता लेने के लिए जी और इस ग्रीन पन्नी को आपको खींचना है ठीक है दोस्तों खुलेगा बगैर किसी नुकसान के कोई टेंशन नहीं डिप्पले निकालने है। दोस्तों डिस्प्ले निकालने के लिए भी हम इसी का यूज़ करेंगे क्योंकि डिस्प्ले ख़राब है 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 टूटी टूटी हुई हुई तरीके से हुई है दोस्तों ब्रेक हो वाइट वेटल मारोगे कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों ध्यान रखना कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली और कस्टमर का कोशिश करिए जितना अच्छा काम हो सके उतना अच्छा अपनी तरफ से कोई चीज लगानी हो कहते हैं ना चार चांद लगा देना अपनी तरफ से अगर चार चांद लगा कर दोगे तो भाई साहब कस्टमर बना रहेगा आपका अब इस पर सूखे एक सूखा कपड़ा लेना दोस्तों सूखे कपड़े से आप इसको बिल्कुल साफ़ कर लीजिए दोस्तों अब इसमें फ़ोल्डर लगा लेते हैं फोल्डर में, हूं। फोल्डर में ले आया हूँ ये फ़ोल्डर मैं लेके आया हूँ दोस्तों दिल्ली के करोल बाग से मैं करोल बाग के पास में हूँ तो मैं करोल बाग से सामान लेना पसंद करता हूँ ये फ़ोल्डर है दोस्तों ऑन क्वालिटी का है दोस्तों और ये फोल्डर अभी सितंबर चल रहा है 2022 तो इसका प्राइस आठ सौ रुपये है अच्छी क्वालिटी का सबसे अच्छी क्वालिटी का है और सबसे पहले इसको आप लगा कर चेक कर लीजिए मैं से, वैसे मैं वहाँ चेक कर कर ही लाया हूँ दोस्तों को मैं एक बार दिखा देता हूँ मैं को पहले भी वीडियो में बताया मैं फिर भी बता देता हूँ पासवर्ड कस्टमर से पता कर लीजिए दोस्तों बैटरी का पत्ता सबसे पहले रिमूव करना है आपको देखा कि वो स्टिकर नहीं हटाते ये भाई हटा लिया करो ये पहले तो ये पन्नी हटा लेनी है दोस्तों हटा लो इसको ये ज़रूरी है ये इसकी पीछे की ग्राउंड ग्राउंड से टच होने वाली ये जो स्टिकर होता है ना दोस्तों इसको फिर इसको थोड़ा सा खींच के ये जो इतना स्पेस है ना ये स्पेस छोड़ना है हमको पेस्ट लगाने के लिए ठीक है दोस्तों थोड़ा सा खींच के इसको लगा दीजिए अब ये लग चुका है दोस्तों हम इसकी किनारियों पर बारीकी से लगा देंगे पेस्ट फोल्डर को लगाएं पहले आगे की तरफ ले जाएं और फिर पीछे की तरफ लाएं याद करके लगा देना इसके बारे में एक बात और देता हूँ आपको इसके बारे में एक ख़ास बात और बता देता हूँ बैटरी जब गर्म होती है ना बैटरी कभी भी आ, हम यूज़ करते हैं ना मोबाइल में तो बैटरी गर्म होती है तो ये हीट रेजिस्टेंस प्लास्टिक टेप की तरह काम करती है ये पन्नी अब ये कवर लगा दीजिए और ध्यान रखना दोस्तों बस कैमरे पर आप बिल्कुल ध्यान रखना कैमरे पर कभी भी उंगली भी उंगली कोई टच मत करना अपनी और दोस्तों इसकी ये जो पत्ती है ना ऊपर इसकी इसके सेंसर के पत्ते के ऊपर जो लगती है इसको दोबारा वापस आप लगा दीजिए याद करके लगाना दोस्तों देता हूँ अपने सक्सेस का उसको भैया याद करके लगा किनारे कि लगाना दोस्तों है कोई, कभी कोई और खोले तो उसको परेशानी ना आए कुछ हल्का लगा।, लगा देंगे ये लगा दिया दोस्तों हमने अब इसमें लगाते हैं रबड़ को पंद्रह मिनट बाद आप हटा लीजिएगा पंद्रह मिनट में पेस्ट आपका सूख जाएगा आप वीडियो में यहाँ तक आए हो तो एक चीज़ और आपको टिप्स दे देता हूँ कस्टमर को कभी भी रबड़ लगा के ना मत दो देना ही मत उनको अपने पास ही रखो पंद्रह से बीस मिनट उसको खड़ा रखो कस्टमर को क्योंकि पता है क्या होता है कस्टमर भाई हमें तो पता है इस चीज़ के बारे में नॉलेज है कि कैसे कैसे क्या क्या होता है डिस्प्ले के अंदर कस्टमर को तो नॉलेज नहीं है कस्टमर फ़ोन ले जाएगा आपसे आप कस्टमर को कितनी प्यार से बोल दो भैया जी आधे घंटे बाद रबड़ हटा देना वो नहीं हटाने वाला भाई साहब दो दिन से पहले भी सच्ची बता रहा वो नहीं हटाने वाला दो दिन से पहले वो सीधा जी सोचेगा कि भाई